Okay, thank you. Now, I request Farheen Ali from Gandhi House and Naila from Mujib House. Kindly proceed the session. Farheen Ali. Farheen. I will start. Naila will start, sir. Shall I? Yes, yes, you can. Salam, adab, and a pleasant afternoon to one and all. Swagat hai aap sabhi ka Department of Teacher Training and Non-Formal Education ke dwara aayojit NSS and CA workshop ke teesre din. Aaj ek naya competition aur bahut sare josh ke saath hum hazir hain aapke samne. Main Naila Asim Mujib House se aur mere saath meri co-host Farheen Gandhi House se aap sabka khair maqdam karte hain. Aaj ka fancy dress competition Gandhi House aur Mujib House ne milkar organize kiya hai. Now to begin our event, we would like to start with the divine words of the Quran, and so I would like to call Farhan Anjum, who is from Mujib House, for the tilawat of Kalam-e-Pak. Assalamu alaikum. Meri awaaz aa rahi hai? Ji. Yes, awaaz aa rahi hai aapki. Welcome to all of you. Ahir sahab, awaaz aa rahi hai meri clear? Ji sir, awaaz aa rahi hai aapki. Thank you too. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العظيم. How beautifully you recited, Farhan. Jazakallah. Now I would request Muhammad Aman from Gandhi House to translate the verses that we just heard for all of us. Ji, am I audible? Yes, you are audible, Aman. Shuru Allah ke naam se, jo bahut meherban, nihayat rahm karne wala hai. Tumhare parwardigar ne ye hukum diya hai ki uski siwa kisi ki ibadat na karo aur walidain ke sath acha sulook karo. Agar walidain mein se koi ek ya dono tumhare paas budhape ko pahunch jaye to unhein uff tak na karo. और ना उनको झड़को बल्कि उनसे इज्जत के साथ बात किया करो और उनके साथ मोहब्बत का बर्ताव करते हुए उनके सामने अपने आप को इनके सारी से झुकाओ और ये दुआ करो कि या रब जिस तरह इन्होंने मेरे बचपन में मुझे पाला है आप भी उनके साथ रहमत का मामला कीजिए. तुम्हारा रब खूब जानता है कि तुम्हारे दिलों में क्या है और तुम नेक बन जाओ तो वो उन लोगों की खताएं बहुत माफ करता है जो कसरत से उसकी तरफ रुजू करते हैं.
और रिश्तेदार को उसका हक दो और मिस्कीन को और मुसाफिर को और अपने माल को बेहुदा कामों में खर्च ना उड़ाओ। यकीन जानो कि जो लोग बेहुदा काम में माल उड़ाते हैं वो शैतान के भाई हैं और शैतान अपने परवरदिगार का बड़ा नाशुकरा है। जज़ाकअल्लाह। Assalamu alaikum everyone. Am I audible to everyone? Yes, you are audible, Farheen. Okay. Assalamu alaikum and a very cheerful and cheerful good afternoon to everyone. Thank you so much Farhan Anjum and Mohammed Aman for this beautiful recitation. It was really soothing and overwhelming to us. I, Farheen Ali from BEd Special, find it immensely fortunate to be given this wonderful opportunity to present a warm welcome to all of you in this splendid inter-house fancy dress competition, as my co-host said, which is being organized by Gandhi and Mujib House. I extend a warm welcome to all dignitaries who present here. And as we know this thing, very informed that our department head is not here. So I welcome to our honorable head, ma'am, Professor Jessie ma'am, of our department, and I respectfully welcome to our dignified judges, Dr. Danish Iqbal sir, and we have another glorified personality, Sayyid Arif Akhtar Naqvi sir. Dr. Danish Iqbal sir, who is a filmmaker and theater director and writer, and he has been a recipient of many prestigious awards. He is currently in the pre-production phase of his next feature film, and he is also an assistant professor and course coordinator in acting at AJKMCRC, Jamia Millia Islamia, New Delhi. Indeed, am I audible to everyone? Yes, aap audible hain. And we have and I welcome to both the judges in this competition. Indeed, I must say this thing that our both judges have crossed the boundaries of excellence in their field. And now I welcome our both house advisor, Dr. Savita Kausal, Dr. Ansar Ahmed, Dr. Tawseef Alam, Dr. Archana Sharma. And now I present a warm welcome to our CCA coordinator, Dr. Tabassum Naqeer, Dr. Raisha Khan, and Dr. NSF and our NSS officer, Dr. Ruhi Fatima, Dr. Arif Mohammed, and our technical team, Dr. Arif Mohammed, and Dr. Mohammed Mamur Ali, and Dr. M. Tanvi, and Dr. Aisha Mohammed. And now I extend my warm welcome to dear professors and all teachers and all the enthusiastic participants who is present here, and now, and all the students. And I again present a warm welcome to everybody wholeheartedly. Now I cordially invite to our Professor Jessie ma'am to who does not require any introduction, as she is well recognized figure. I request you, ma'am, to say a few words about this program. I think Jessie ma'am is not there, so can we request Dr. Tabassum ma'am for... Very good afternoon. Assalamu alaikum. Main apni head of the department ki janib se in her absentia अपने जज हजरात का बहुत तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ और उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने अपने इतने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। और मैं अपने तमाम साथियों का, तमाम टीचर्स का, अपनी टेक्निकल टीम का और सबसे बढ़कर अपने उन स्टूडेंट्स का जो आज प्रोग्राम को प्रेजेंट करने जा रहे हैं
और उन लोगों बच्चों का भी जो एज एन ऑडियंस इस उसमें जुड़े हुए हैं, आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आज का प्रोग्राम आप अपनी इंस्टीट्यूट की रवायत को बरकरार रखते हुए पूरी जिम्मेदारी के साथ आगे बढ़ाएंगे। शुक्रिया। Thank you so much, ma'am. Thank you so much once again. Now I, without consuming much time, I would like to invite Salman Raghib from Gandhi House to present an overview about our departmental co-curriculum activities. Over to you, Salman Raghib from Gandhi House. Thank you, Farin, for giving me a chance to highlight on CCA. A very good afternoon to everyone. As we all know that our department and non-formal education produce hundreds of good, confident and multi-talented teachers every year, and thus helping in building the nation through education. Co-curriculum activity play an important role in shaping excellency in student who are going to become a future teacher. CC activity not only help in boosting confidence, it also help students in retaining our unique cultural identification in all its diversity and richness. It also give student the ability to appreciate the richness and variety of artistic tradition, as well as make them liberal, creative thinker and good citizen of the nation. Also, it develop imagination, creativity, coordination, team spirit, and leadership quality in the student. We are very thankful to our CCA coordinator for helping us honestly in shaping our skill and talent. Thank you so much. बहुत बहुत शुक्रिया सलमान हमारी ऑडियंस को एक ओवरव्यू देने के लिए। काम करो ऐसा तो एक पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी जियो इस कदर के मिसाल बन जाए। हमारे आज के प्रोग्राम के आगाज से पहले हम उन दो प्रोमिनेंट एंड इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज का तारुफ कराना चाहते हैं जिनके नाम पर हमारे हाउसेस के नाम है, मुजीब एंड गांधी हाउस। मुजीब साहब और गांधी जी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अगर उनकी शख्सियत पर थोड़ी सी रोशनी डालने के लिए मैं अपनी टीम से फरहान अंसारी और फरहान अंजुम को दावत देना चाहूंगी। ओवर टू यू फरहान अंसारी फॉर इंट्रोड्यूसिंग गांधी जी। Am I audible? Good afternoon, everyone. देश के प्रत्येक क्षेत्र में अपना योगदान दे रही जामिया मिल्लिया इस्लामिया आज किसी परिचय का मोहताज नहीं। हाल ही में केंद्र शिक्षा मंत्रालय की ओर से पूरे देश में इसे अव्वल स्थान मिला है। आज़ादी से पहले सिर्फ क्लर्क देने वाली संस्था आज देश की टॉप सर्विसेज में अपना अवसर दे रही है, लेकिन अंग्रेजी हुकूमत के दौरान इस संस्था ने एक वक्त ऐसा भी देखा है जब गांधी जी को कहना पड़ा था कि मुझे चाहे भीख ही क्यों न मांगनी पड़े, लेकिन मैं इस संस्था को बंद नहीं होने दूंगा। आज यह देश की पहली संस्था है जहां नर्सरी से लेकर पीएचडी तक की पढ़ाई होती है। जामिया मिल्लिया इस्लामिया असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन से उपजा एक विश्वविद्यालय है। महात्मा गांधी ने अगस्त 1920 में असहयोग आंदोलन का ऐलान करते हुए भारतवासियों से ब्रिटिश शैक्षणिक व्यवस्था और इंस्टीट्यूशन का बायकॉट करने का आह्वान किया था। गांधी जी के आह्वान पर उस समय अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कुछ स्टूडेंट्स एंड टीचर्स ने 29 अक्टूबर 1920 को जामिया मिल्लिया इस्लामिया की बुनियाद अलीगढ़ में रखी थी। ब्रिटिश शिक्षा और व्यवस्था के खिलाफ में जामिया मिल्लिया इस्लामिया को धन और संसाधनों की बहुत कमी रहती थी। रजवाड़े और पैसे वाले लोग अंग्रेजी हुकूमत की डर से इसकी आर्थिक मदद करने से कतराते थे। इसके चलते 1925 के बाद से ही यह बड़ी आर्थिक तंगी में घिर गया। ऐसा लगने लगा यह बंद हो जाएगा, लेकिन गांधी जी ने कहा
कि कितनी भी मुश्किल आए स्वदेशी शिक्षा का पैरोकार जामिया किसी कीमत पर बंद नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा, जामिया के लिए अगर मुझे भीख भी मांगनी पड़े तो मैं वह भी करूंगा। जब अंग्रेज के डर से लोगों ने जामिया को चंदा देने से बंद कर दिया तो गांधी जी ने जमुना लाल बजाज, घनश्याम दास बिरला और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय सहित कई लोगों से जामिया की आर्थिक मदद करने को कहा। आज जामिया कुलपति ऑफिस कंपाउंड में फाइनेंस ऑफिस की इमारत जमुना लाल बजाज हाउस के नाम से जानी जाती है। यूनिवर्सिटी के इतिहास में एक वक्त ऐसा भी आया जब इसके नाम से इस्लामिया शब्द हटाने की बात सामने आई। वजह यह थी कि ऐसा होने के बाद गैर मुस्लिम स्रोतों से फंड लाने में आसानी होगी। जब यह बात महात्मा गांधी को पता चली तो उन्होंने इसका विरोध किया। गांधी जी ने न सिर्फ जामिया मिल्लिया इस्लामिया के साथ इस्लामिया शब्द बने रहने पर जोर दिया, बल्कि वो ये भी चाहते थे कि इसके इस्लामिक चरित्र को भी बरकरार रखा जाए। गांधी जी जामिया के शुरुआती दिनों से ही इसके समर्थक रहे हैं। आज जामिया पूरे देश में अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन को लेकर काफी चर्चा में रहती है और ये उनकी दुआओं और मेहनत का ही नतीजा है। शुक्रिया। थैंक यू सो मच। Now I will request Farhan Anjum from Mujeeb House to speak a few words about Mujeeb Sahab. Jaan kar min jumlae khasa ne mehkhana mujhe, Jaan kar min jumlae khasa ne mehkhana mujhe, Muddat o roya karenge jamo paimana mujhe. Professor Muhammad Mujeeb Jamia ki tareekh mein ek aisa naam hai jiski tareef karna suraj ko chiraag dikhane ke mutaradif hai. प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब साहब जामिया में बेशुमार खिदमात अंजाम दी। मैं अपने हाउस, अपने शोभा और पूरे जामिया की तरफ से प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब साहब को खिराज अकीदत पेश करते हैं। मोहम्मद मुजीब साहब की पैदाइश लखनऊ में हुई, आला तालीम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी लंदन से हासिल किए। उनकी मुलाकात डॉक्टर जाकिर हुसैन और डॉक्टर आबिद हुसैन साहब से हुई। प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब साहब डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब के साथ जामिया मिल्लिया इस्लामिया में खिदमत अंजाम देने का अहद किया। वो जामिया मिल्लिया इस्लामिया के शेखुल जामिया बनाए गए और रिटायर होने तक इस ओहदा पर फायज रहे। मुजीब साहब बैक वक्त मुंतजिम मुअल्लिफ मुअर्रिख और ड्रामा निगार थे। मुजीब साहब इंतजामी उमूर के साथ साथ तसनीफ व तालीफ के काम पर भी लगे रहे और उर्दू अंग्रेजी में उनकी बहुत सी किताबें शाये हुई। उर्दू अदब के माहिर मुहक्किक भारत के माबाद आजादी सफासती वर्षे के तालीमी नुमाइंदे थे। उनकी खिदमात को देखते हुए हुकूमत हिंद ने उनको पद्म भूषण से सरफराज किया और जामिया ने उनकी खिदमात को फरामोश न करते हुए उनकी एजाज में सालाना तकरीर प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब मेमोरियल लेक्चर कायम किया। उनकी तालीमी खिदमात को मद्देनजर रखते हुए शोबे तालीम और तरबियत ने एक हाउस मुजीब हाउस प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब साहब के नाम मंसूब किया, जिसकी नुमाइंदगी हम कर रहे हैं। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर थ्रोइंग सम लाइट ऑन दीज टू ग्रेट विजनरीज। नाउ मूविंग अहेड टू आवर फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन। This concept was conceived by our houses to highlight the importance of the rich heritage of Jamia in our country, India. Now I'll be talking about the themes. There are total 3 themes. Each house will present one participant under each theme. So total 3 participants per house. हम शुरुआत करेंगे पहली theme से जो है Jamia के founders. उसके बाद दूसरी theme famous personalities और आखिर में outfit of the stakes. Please everyone pay attention because it's now time for the rules. पहले 3 themes हैं और हर house से हर theme के under एक participant present करेगा, जिसका मतलब है हर house से total 3 participants होंगे। Participant को 3 minute दिए जाएंगे to enact his or her character. Time limit हर participant की 3 minutes होगी जो वसीम track करेंगे और 3 minute पूरा होने पर वो हमें आगाह कर देंगे। Judges का decision final होगा and we will be binding to it. कोई recorded aid allowed नहीं है।
नेगेटिव मार्किंग होगी अगर आपने टाइम को एक्सीड किया तो. द एंट्रीज विल बी जज्ड बाय जजेस ऑन फॉलोइंग क्राइटेरिया. सबसे पहले क्रिएटिविटी एंड द ऑथेंटिसिटी ऑफ द कॉस्ट्यूम. नंबर टू ओरिजिनलिटी ऑफ द कैरेक्टर पोर्ट्रेट. नंबर थ्री कॉन्फिडेंस. नंबर फोर्थ डायलॉग. नंबर फिफ्थ ओवरऑल इम्प्रेशन. अब अगर जजेस की इजाजत है तो मैं आगाज करना चाहूंगी. सर शल आई फाउंडर्स ऑफ जामिया जो हमारी पहली थीम है तो मैं इससे आगाज करती हूँ. अजमल हाउस से मैं अब्दुल कादिर को बुलाना चाहूंगी. अब्दुल कादिर अपने आप को अनम्यूट करें. अब्दुल कादिर भाई यार बहन से अब्दुल कादिर बोलें आप. आपका माइक अब अनम्यूट हो गया. बोलें अब्दुल कादिर. आवाज आ रही है सर? हेलो. जी जी आपकी आवाज आ रही है. जी मुअज्जज सामईन इकराम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह. मैं हकीम मोहम्मद अजमल खान जामिया मिल्लिया इस्लामिया की तारीख का वो हिस्सा हूँ जहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी. आइए अब मैं अपने तारुफ का आगाज करता हूँ. मुझे एक हकीम दानिश्वर सहाफी शायर और कौमी रहनुमा के नाम और हैसियत से दुनिया की तारीख और ख़ास तौर से हिंदुस्तान की तारीख याद करती है. मेरे आबाओ अजदाद इस ज़माने में हिंदुस्तान आए थे. मेरी इब्तदाई तालीम रिवायती तौर पर हुई. मैंने उर्दू अरबी फारसी में तालीम हासिल की और मैंने कलाम पाक का हिफ्ज़ भी किया. इब्तदाई तालीम के बाद से ही मुझे सियासत में दिलचस्पी होने लगी थी जिसकी वजह से मैंने उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में बंगाल का बंटवारा मेरे लिए किसी जख्म से कम नहीं था. तब मैंने सियासत का रुख किया और मुस्लिम लीग से जुड़ गया. उसी दौरान अंग्रेजी हुकूमत के जुल्म जबर की वजह से मुस्लिम लीग के रहनुमाओं को जेल भी जाना पड़ा और इसी दौरान मैंने सियासत को करीब से सीखा और इसके बाद आवाम की खिदमत के लिए मैं अलग अलग पार्टियों से जुड़ा. मैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया की बुनियाद और हिंदुस्तानी दवाखाना और तिब्बिया कॉलेज दोनों ही मेरे दिल के बहुत करीब हैं और मुझे इनसे बहुत लगाव भी है. जामिया की तामीर में मैं उस वक्त आया जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट दोनों ही अपने उरूज पर थी. मैंने जामिया को हमेशा ही अपनी औलाद की तरह समझा और जब 1920 में मुझे जामिया का अमीर बनाया गया तो मैंने बहुत ही मेहनत और लगन से जामिया की खिदमत की और जाते जाते मेरे मुरीदों और चाहने वालों ने मुझे मुहसिनुल मुल्क की उपाधि से मुहसिनुल मुल्क के टाइटल से नवाजा. टाइम अप टाइम अप टाइम अप.
बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं अंसारी हाउस से अब्रार आलम को बुलाना चाहूंगी। मैं विजिबल हूँ? हाँ जी अब्रार आलम, आप विजिबल हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। मैं अब्रार आलम अंसारी हाउस की तरफ से जाकिर हुसैन साहब का किरदार अदा करने जा रहा हूँ। मेरा एक मिनट, मेरा एक मिनट। मेरा नाम जाकिर हुसैन है। मेरा जन्म 8 फरवरी 1897 को हैदराबाद के एक पठान परिवार में हुआ था। मैंने प्रिय भारत के कई उतार चढ़ाव देखे हैं, गुलामी से लेकर आजादी तक के दौर देखे हैं। जब इस मुल्क का मुझे प्रेसिडेंट चुना गया तो मैंने एक बात कही थी कि सारा भारत मेरा घर है और इसके लोग मेरे परिवार हैं। लोगों ने कुछ वक्त के लिए मुझे मुखिया चुना है, इस घर को मजबूत और खूबसूरत बनाने का प्रयास करूंगा। मुझे बहुत खुशी है यह जानकर कि जिस धरती पर मैंने बुनियाद रखी थी आज वो एक खूबसूरत बाग बन चुका है। मेरा वीडियो नहीं दिख रहा मेरा। ओके मैं सर, आज इस खूबसूरत बाग का एक किस्सा बयान करना चाहूंगा। जब मैंने एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की पूरी ताकत के साथ विरोध किया तो मेरे तमाम तालिब इल्म साथियों ने मुझसे पूछा हम पढ़ेंगे कहाँ, तो मैंने कहा उनसे हम यही अपना तालिमी इदारा कायम करेंगे जो हमारा और हमारे मुल्क का होगा। इसमें अंग्रेजी हुकूमत की कोई मदद नहीं ली जाएगी। इस पर दोस्तों ने पूछा इसमें तालीम देने आएगा कौन, तो मैंने कहा उनसे हमारे अपने ही लोग होंगे जो तालीम देने का काम करेंगे। इस इदारे में तालीम के साथ साथ लोगों के दिलों में वतन से प्रेम की भावना को जागृत किया जाएगा। इसी भावना को लेकर मैंने हकीम अजमल खान साहब से, मौलाना महमूद अल हसन साहब से, डॉक्टर अंसारी साहब से, मौलाना मोहम्मद अली जौहर साहब से और कई महान व्यक्तित्व से मुलाकात की। अगर हिम्मत करे तो क्या नहीं इंसान के बस में, यह है कम हिम्मत। ओके Shall I call the next one? Yes, you can. Yes. बहुत बहुत शुक्रिया अब्रार साहब। अब आजाद हाउस से मैं हिबा खान को दावत देना चाहूंगी। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते एंड गुड आफ्टरनून एवरीवन। मैं आज आपको जामिया की एक बेहद खास शख्सियत से मिलवाने आई हूँ, तो चलिए आपा जान याच किसने पुकारा मुझे? आप सभी लोग शायद आपने मुझे पहचाना नहीं। आखिर पहचानेंगे भी कैसे, अब बड़े जो हो गए हैं। मैं वही दीवानी हूँ जो यहाँ आकर खैमाजन हुई थी। इस अहले शौक की बस्ती में मैं कब सिरफिरी हुई याद नहीं, पर हाँ मुझे याद है जब मैं पहली बार जाकिर ब्रदर यानी भाई से बर्लिन में मिली। बस तब भी से मेरे जहन में गांधी जी का वो मेहनत कश
हिंदुस्तान बैठ गया। धीरे धीरे वो जामिया की तलब में बदल गया। जामिया मेरे दयारे शौक से शहरे आरजू बन गया। साकिर ब्रदर ने लाख मना किया कि गेड़ा यहाँ ना आओ, पर मेरी आरजू उनकी मिन्नतों पर भारी रही और 1932 में मैंने पहली बार जामिया की सरजमी पर कदम रखा। मैंने पीछे जो छोड़ा मुझे उसके अफसोस से ज्यादा इस बात की तसल्ली थी कि हमेशा से मैंने जो सपना देखा था वो जामिया के रूप में पूरा हो गया था। मुझे आज भी वो वाक्या याद है जब जाकिर ब्रदर ने प्राइमरी के बच्चों से कहा था, She is your apajan who has come from Germany. She will stay with us and look after you. बस तभी से आज तक मैं जामिया के उन छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों की आवाजों में जिंदा हूँ। जामिया ने भी मुझे अपनी सरजमी में जीपी हॉस्टल यानी के गर्डा, फिलिप्स बॉन्ड गर्ल्स हॉस्टल और मुशीर फातिमा के क्रश के रूप में याद रखा है। हालांकि मैं अपने जिस घर को पीछे छोड़कर आई थी उसे नफरत की आग में जला दिया गया था, उसी नफरत की आग ने मुझे जामिया से भी एक साल तक जुदा रखा। पर लौट कर मैं जामिया आई और अपने जिंदगी के आखिरी लम्हात को इस दयार में बिताया। बहुत खूब हिबा, बहुत खूब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने इस पर्सनालिटी को पहचाना होगा। ये थी जामिया की उस वक्त में सभी बेड़ियों को तोड़कर जुड़ी गेड़ा फिलिप्स बॉन्ड। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच हिबा, बहुत खूब, बहुत अच्छा था। अब मैं गांधी हाउस से मोहम्मद आमान को दावत देना चाहूँगी। सर मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है अमान, यस आपकी आवाज आ रही है, कंटिन्यू प्लीज। एक मिनट, अस्सलामु अलैकुम। मैं DL.ED फर्स्ट ईयर उर्दू मीडियम का तालिबे इल्म हूँ। आज मैं आपसे हुसैन अहमद मदनी मुखातिब हूँ। मेरी पैदाइश 6 अक्टूबर 1879 को उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले में हुई। मेरे वालिद साहब स्कूल के एक हेडमास्टर थे। मेरे वालिद साहब का नाम हबीबुर रहमान था। मेरे वालिद का नसब इमाम जैनुल आबिदीन बिन इमाम हुसैन बिन हजरत अली से जाकर मिलता है। जब मैं 5 मैंने अपनी वालदा से तालीम हासिल की कुरान के, उसके बाद पूरा कुरान मैंने अपने वालिद साहब से नाजरा पढ़ा। जब मैं 13 का था तो मैं आपको बताऊं कि दारुल उलूम देवबंद के लिए मैंने तालीम हासिल करने का रुख किया। वहां पहले से ही मेरे दो भाई तालीम हासिल कर रहे थे। मैं अपने असातिज़ा के बारे में बताऊं तो मेरे असातिज़ा वो हैं जिनको आज पूरा आलम दिल से सलाम करता है। मेरे असातिज़ा काफी मशहूर हैं, काफी नुमाया उन्होंने काम अंजाम दिए हैं। जब मैंने तालीम दारुल उलूम देवबंद से फारिग हो चुका तो मैं मदीना मुनव्वरा अपने हदीस के दर्स को अंजाम देने चला गया। वहां से 18 बाद वापस आने के बाद मैं देवबंद के अंदर मैंने शेखुल हदीस के ओहदे पर मैं फाइज हुआ। उसके बाद मेरे असातिज़ा जो थे मौलाना महमूदुल हसन, उनको अंग्रेजों ने रेशमी रुमाल की तहरीक के ताल्लुक से जेल के अंदर डाला। मैं भी उनके साथ वहां उस वक्त मौजूद था जेल के अंदर। हमारा सफेद सादा सा कुर्ता, उसके ऊपर सफेद पगड़ी और कमजोर आंखों पे चश्मा होने के बावजूद भी कभी भी हमने अंग्रेजों के सामने सर ना झुकाया। हमारे दिल के अंदर एक जज्बा था कि हम इस मुल्क को आजाद कराएंगे और इस मुल्क से अंग्रेजों से भी इस मुल्क को आजाद कराएंगे। ये हमारे दिलों के अंदर जज्बा था। इस कमजोरी आंखों के बावजूद भी कभी भी हमने अंग्रेजों के सामने सर नहीं झुकाया और अंग्रेजों की आंखों में आंखें डालकर कहा कि अंग्रेज तू जालिम है और तूने हमारे मुल्क पर नाजायज कब्जा कर रखा है। हमने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा।
फिर इसके बाद जब हम मैंने अंग्रेजों को देखा कि अंग्रेज अपने उस जब अंग्रेज हमारे मुल्क के नौजवानों को अपनी जमात के अंदर दाखिल कर रहे हैं तो मैंने फतवा दिया कि अंग्रेजों की जमात में जाना नाजायज और हराम है। इस बात को देखकर अंग्रेजों ने मुझे उसके अंदर दाखिल अदालत के अंदर दाखिल करा और मुझसे पूछा क्या आप टाइम इज ओवर थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं मुजीब हाउस से फरहान अंजुम को दावत फरहान सर मैं फरहान अंजुम मुजीब हाउस मेरा किरदार बानी जामिया शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी का है। उनका योम तासीस के मौका पर सदारती खुतबा पेश खिदमत है। हामिदों व मुसल्लियन अम्मा बाद मैं सबसे पहले इस इज्जत सदारत पर जो नहायत ही सरफरोशाना जिद्दोजहद करने वाली जमात की तरफ से मुझे दी गई है मैं उनका शुक्रगुजारी और मन्नत पजीरी का इजहार करता हूँ। कितने साल से हैं ये मुजीब हाउस से सर फरहान अंजुम आवाज आ रही है जी आप अपना कैमरा भी ऑन कर लें अगर पॉसिबल हो वीडियो ऑन कर लें। वीडियो ऑन करना जरूरी है अंसार साहब क्योंकि फिर सर लोग उनको देखेंगे कैसे उनकी पर्सनल जी जी मैं मिसी नहीं है कहा फरहान अंजुम बेटा अपना वीडियो ऑन कर लें जी फाइन बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं बाप। मैं फरहान अंजुम मुजीब हाउस मेरा किरदार बानी जामिया शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी का है जिनकी सदारत में जामिया की बुनियाद डाली गई थी। यौम तासीस के मौका पर मौलाना का दिए गए सदारती खुतबा पेश खिदमत है। हामिदो व मुसल्लियन अम्मा बाद मैं सबसे पहले इस इज्जत सदारत पर जो नहायत ही सरफरोशाना जिद्दोजहद करने वाली जमात की तरफ से मुझे दी गई है मैं उनका शुक्रगुजारी और मन्नत पजीरी का इजहार करता हूँ। हजरात बारी ताला का शुक्र है कि उसने मेरी कौम के नौजवानों को तौफीक दी कि वो अपने नफा व जरर का मुआजना करे और दूध में जो जहर मिला हुआ है उसको किसी भपके के जरिए से इलाहदा करे और आज हम वही भपका नसब करने के लिए जमा हुए हैं और आपने मुझसे पहले समझ लिया होगा कि वह भपका मुस्लिम नेशनल यूनिवर्सिटी का है। हजरात मुतलक तालीम की फजाइल बयान करने की जरूरत अब मेरे कौम को नहीं रही क्योंकि जमाने ने बता दिया है कि तालीम से ही बुलंद ख्याली तदब्बुर होशमंदी के पौधे नशोनुमा पाते हैं और उसकी रोशनी में आदमी नजाह फलाह के रास्ते पर चल सकता है। वहाँ जरूरत इसकी है कि वह तालीम मुसलमानों के हाथों में हो और वह अग्यार के असर से बिल्कुल आजाद हो। हमारी अजीम शान कौमियत का अब ये फैसला नहीं होना चाहिए कि हम अपने कॉलेजों से बहुत सस्ते दामों पर गुलाम पैदा करते रहें और हमारे कॉलेज नमूना होने चाहिए बगदाद और कुर्तुबा के यूनिवर्सिटियों का और अजीम शान मदारिस का जिन्होंने यूरोप को अपना शागिर्द बनाया। हजरात हमारी कौम के नौजवान लीडरों ने उम्मत इस्लामिया की अहम जरूरत का एहसास किया है और ऐलान किया है कि एक आज़ाद यूनिवर्सिटी का इफ्तिताह किया जाए जो गवर्नमेंट की इयानत और उसके असर से बिल्कुल अलहदा और जिसका तमाम तर निज़ाम अमल इस्लामी और कौमी महसूसात पर मबनी हो। मैं इन तमाम लीडरों की हिम्मत बुलंद पर आफरीन और शाबाश कहता हूँ जिन्होंने इस मकसद की अंजाम दही के लिए अपनी जिंदगी को मिल्लत और कौम के नाम पर वक्फ कर दिया। बारगाह रब्बुल इज्जत में दुआ करें कि वह हमारे कौम को रुसवा ना करे और हमारे अच्छे कामों में हमारी मदद फरमाए। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन शुक्रिया। थैंक यू सो मच फरहान जी। अब मैं नेहरू हाउस से मोहम्मद शहजान को दावत दूंगी। अस्सलाम वालेकुम सर, आई एम ऑडिबल सर। I am audible, sir. हाँ बोलिए आवाज आ रही है बोलिए यस आप audible हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद शहजान, मैं नेहरू हाउस से हूँ और मैं अपने देश के नायक और फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू का किरदार अदा करने जा रहा हूँ। कितने बरस हुए कि हमने
किस्मत से एक बाजी लगाई थी, एक इकरार किया और एक प्रतिज्ञा की थी। अब वक्त आया कि अब हम उसको पूरा करें, और उस शायद अब ना हो लेकिन फिर भी एक मंजिल पूरी हुई और हम वहां पहुंचे। मुनासिब है कि ऐसे वक्त पहला काम हमारा ये है कि हम एक पुरानी और एक नई प्रतिज्ञा। जी आप विजिबल नहीं है बाबा शहजान, यू नॉट विजिबल। जी सॉरी सर, कैमरा ऑन किया सर लेकिन नेटवर्क की वजह से। तो आपको ये सब सॉर्ट आउट करना चाहिए ना, यू आर अ पार्टिसिपेंट सो यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर ऑल दीस थिंग्स। यस सर, सॉरी सर, वो नेटवर्क सर नेटवर्क की वजह से सर ऑफ हो जाता है कैमरा। सर दोबारा से स्टार्ट कर रहा हूं सर। करिए। ओके सर, थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम सर, ये कितने वर्ष हुए कि हमने किस्मत से एक बाजी लगाई थी, हमने एक प्रतिज्ञा की थी, हमने एक इकरार किया था कि हम, अब वक्त आया कि अब हम उस इकरार को पूरा करें। पूरी तो शायद अभी भी ना हो लेकिन फिर भी एक बड़ी मंजिल पूरी हुई और अब हम वहां पहुंचे। मुनासिब है कि ऐसे वक्त पहला काम हमारा ये हो कि हम एक पुरानी और एक नई प्रतिज्ञा फिर से हम करें, हम इकरार करें आइंदा हिंदुस्तान का और हिंदुस्तान के लोगों की खिदमत करने का। चंद मिनट में ये असेंबली एक आज़ाद और खुद मुख्तार असेंबली होगी, और ये असेंबली नुमाइंदगी करेगी एक आज़ाद हिंदुस्तान, एक आज़ाद हिंदुस्तान मुल्क की। चुनाचे इसके ऊपर ज़बरदस्त जिम्मेदारियाँ आती है, और अगर हम उन जिम्मेदारियों को महसूस नहीं करेंगे, अगर हम उन जिम्मेदारियों को महसूस नहीं करेंगे तो शायद हम अपना काम पूरी तरह से नहीं कर सकेंगे। और जो प्रस्ताव मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ वो एक इकरार है, एक प्रतिज्ञा है इसका कि हमने एक मंजिल पूरी की और इसकी खुशियां मनाई जा रही है और हमारे दिल में भी खुशी है और किस कदर गुरूर है और किस कदर इत्मीनान है। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि हिंदुस्तान, पूरे हिंदुस्तान में खुशी नहीं है, और हमारे दिल में बड़े बड़े रंज गम के टुकड़े हैं, और दिल्ली से बहुत दूर बड़े बड़े शहर जल रहे हैं, और उन शहरों की गर्मियां दिल्ली तक पहुंच रही है, और हम इस मौके पर हिम्मत नहीं हारेंगे, उसका सामना करेंगे और ना हाय हाय करेंगे ना परेशान। ओके सर, अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया शहजान साहब। नाउ टू मूविंग अहेड, आई वुड लाइक टू कॉल द नेक्स्ट पार्टिसिपेंट फ्रॉम सैयद सरी माटी। अस्सलाम वालेकुम, मैं विजिबल हूँ, मेरी ऑडियो आ रही है? आवाज आ रही है लेकिन विजिबल नहीं है अभी आप। एक सेकंड, अब सर अभी भी नहीं है, अब विजिबल है, सारी विजिबल है। जी सर, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सादिम अलीम है, मैं डीएलएड फर्स्ट ईयर उर्दू मीडियम का तालिबे इल्म हूँ, सैयदन हाउस की तरफ से आप सबके सामने जामिया के फाउंडर हकीम अजमल खान साहब का किरदार अदा करने जा रहा हूँ। इसमें मैं हकीम अजमल साहब का सवान हयात आपके सामने रखूँगा। तो मैं शुरुआत करता हूँ। मेरा नाम हकीम अजमल खान है, मेरी पैदाइश 11 फरवरी 1868 में शरीफ मंजिल दिल्ली में हुई। मेरे वालिद का नाम जनाब हकीम महमूद खान है, और मेरे बचपन में ही कुरान हिफ्ज कर लिया था। इसके बाद उर्दू फारसी अरबी में तालीम हासिल करने के बाद बेटा अपना ऑडियो वो वीडियो ऑन कर लें, आप दिखाई नहीं दे रहे सर। अब ऑन है जब सर की परमिशन से कंटिन्यू करा सकते हैं सर, ये कह रहे हैं ऑन है लेकिन हमें विजिबल नहीं है। जी सर, सर विजिबल अपने वालिद साहब हकीम महमूद खान, अपने बड़े भाई हकीम अब्दुल मजीद खान की देख रेख में हासिल की। मुझे बचपन से ही मुताले का शौक रहा है और मैंने शायरी का भी शौक मुझे है। 1892 में इल्म तिब में महारत हासिल करने के बाद मुझे 24 साल की उम्र में मुझे नवाब रामपुर के यहाँ तबीब खास का ओहदा मिला।
1896 में नवाब रामपुर ने मुझे कुतुब खाने का अफसर आला बनाया। 1902 में मैं दिल्ली वापस आ गया और यूरोप का सफर किया। 1905 में वहां से वापसी की मेरा 1905 में वहां से वापसी की। 1906 में ढाका में होने वाले ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जलसे में शिरकत की और मेरा 1906 से ही बंगाल के बंटवारे के बाद से ही सियासी सफर शुरू हुआ है। 1912 में दिल्ली के टिबिया कॉलेज की बुनियाद रखी और 1917 में अंग्रेजों के खिलाफ तहरीक में गांधी जी का साथ दिया। 1918 में जब खिलाफत तहरीक की शुरुआत की। 1919 में अंग्रेजों के काले कानून रोलेट एक्ट के खिलाफ तहरीक शुरू की। 1919 में जलियावाला बाग कत्लेआम के बाद अदम तआवुन तहरीक शुरू की। 1920 में अलीगढ़ में जामिया मिलिया इस्लामिया की एक कॉलेज की सूरत में शुरुआत की और माशी परेशानियों से बचाने के लिए पूरी मदद की, मगर हालात खराब होने के बाद जामिया को अलीगढ़ से दिल्ली करोल बाग में मुंतकिल किया और इसी के साथ साथ जामिया के सुनहरे मुस्तकबिल को बनाने के लिए जिंदगी के आखिरी पलों तक जामिया की पूरी मदद की। और मेरा मैं ख़त्म कर रहा हूँ ये एक शेर पढ़ के अपना, कि ये तो खबर नहीं कि कहाँ और किधर गए, ये तो खबर नहीं कि कहाँ और किधर गए, लेकिन यहाँ से दूर कुछ अहले सफ़र गए। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं लास्ट ली जाकिर हाउस से ताज मोहम्मद को इनवाइट करूंगी। I think we have now Zakir Hussain. Next participant. Hello, assalamu alaikum. किसका नाम लिया है? मैंने जाकिर हाउस से ताज मोहम्मद को बुलाया था। जाकिर हाउस। I am audible. हाँ, थोड़ा loud बोलिए। Assalamu alaikum sir. Hello. आप audible हैं। ताज मोहम्मद थोड़ा तेज बोले आप। अक्सर आवाज आ रही है आप? जी आवाज आ रही है आपकी और आप दिखाई भी दे रहे हैं। दिखाई वीडियो क्लियर है? जी जी क्लियर है वीडियो। ओके सर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं ताज मोहम्मद बीएड साल अव्वल का तालिब इल्म हूँ। जैसा कि आपको देखकर लग रहा होगा कि मैं कौन हूं और किन के बारे में बताने जा रहा हूं। डॉक्टर जाकिर हुसैन एक हमजहत सर, वीडियो नजर आ रही है? नहीं दिख रही है, वीडियो नहीं दिख रही है। प्लीज वो वीडियो कैमरा ऑन कीजिए। सर वीडियो देख रही है? हाँ प्लीज प्लीज स्टार्ट। अस्सलामु अलैकुम, मैं ताज मोहम्मद बीएड साल अव्वल का तालिब इल्म हूँ। जैसा कि आपको देखकर महसूस हो रहा होगा मैं कौन हूँ और किन के बारे में बताने जा रहा हूँ। डॉक्टर जाकिर हुसैन एक हमजहत शख्सियत के मालिक थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन की पैदाइश 8 फरवरी 1897 को हैदराबाद में हुई। उनके वालिद फिदा हुसैन खान थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन की इब्तदाई तालीम हैदराबाद में हुई और हाई स्कूल इस्लामिया कॉलेज इटावा से, अलीगढ़ से कानून में डिग्री, जर्मन यूनिवर्सिटी से पीएचडी। उसके बाद डॉक्टर जाकिर हुसैन ने कौम के लिए बहुत खिदमत की। 1920 में जब महात्मा गांधी और मौलाना मोहम्मद अली ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के तलबा को जंग आज़ादी में हिस्सा लेने के लिए दावत दी तो सबसे पहले लबैक कहने वाले वो डॉक्टर जाकिर हुसैन ही थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन जब जर्मनी से हिंदुस्तान वापस आए तो उन्होंने देखा कि जामिया एक खास हालत से गुजर रही है, तो उन्होंने जामिया की कमान अपने हाथ में संभाली और जामिया स्कूल के प्रिंसिपल रहे, वाइस चांसलर रहे। जब वो जामिया स्कूल के प्रिंसिपल थे तो वो दर्स में जाकर बच्चों को तालीम देते थे और उनके खाकसारी का नतीजा ये था कि वो बच्चों के जूते साफ किया करते थे। उनकी मेहनत का ही ये नतीजा है कि जामिया
हिंदुस्तान की मायानाज दरसगाहों में से एक है। मैं इन पे एक शेर करना चाहूंगा। हाथों से तुमने जो किया रोशन वफा का एक दया, हाथों से तुमने टाइम सर क्या वफा का ताज मोहम्मद, ये जो लोग कह रहे हैं टाइम अप हो गया, इनको सुन लीजिएगा। हाथों से तुमने जो किया रोशन वफा का एक दया, आधी की जद में वो जला, ए डॉक्टर जाकिर हुसैन। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया ताज मोहम्मद साहब। अब बढ़ते हैं हम अपनी दूसरी थीम की तरफ जो है फेमस पर्सनालिटीज। कोई पार्टिसिपेंट तो नहीं है ना अभी हमारे बीच में? नहीं सर, सारे पार्टिसिपेंट जुड़े हुए हैं सर। अच्छा, सब सुन भी रहे हैं? जी जी सुन भी रहे हैं। ओके, सो अगर वो सुन रहे हैं तो अच्छी बात, उन्हीं को बता देते हैं कि अपना नेटवर्क आप पहले से चेक करके रखें। जरूरी है तो उसका ख्याल रखें, और कोई अगर अपनी टाइम लिमिट को क्रॉस करता है तो उसकी माइनस मार्किंग होगी। जैसे अभी आखिर में एक साहब ने ओवर मतलब क्रॉस कर दिया था टाइम लिमिट। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। हम अपनी दूसरी थीम की तरफ बढ़ते हैं जो है फेमस पर्सनालिटीज के ऊपर। तो अब मैं उसके लिए मैं अजमल हाउस से गोविंद सिंह बिष्ट को दावत देना चाहूंगी। Am I audible host? Hello? जी, Am I audible? आप audible हैं। हेलो, स्क्रीन शो हो रही है? स्क्रीन शो नहीं हो रही है। स्क्रीन शो मैंने यस, स्क्रीन विजिबल है गोविंद। और वीडियो क्लियर है एकदम? आरिफ सर, वीडियो आपको दिखाई दे रहा? मुझे तो नहीं दे रहा। अभी नहीं आ रही है। अभी नहीं आ रही गोविंद। और मुझे लगता है जो पार्टिसिपेंट से बस एक आप लोग कंटिन्यू किया करें, अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो डॉक्टर अंसार हैं और बाकी हमारे जो होस्ट हैं वो आपको इन्फॉर्म कर देंगे। ठीक है, आप बार बार पूछ के और डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं। एक बार आपको पूछना नहीं, आप स्टार्ट करिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो डॉक्टर अंसार और बाकी जो हमारे कंपेयरिंग कर रहे हैं वो आपको इन्फॉर्म कर देंगे। नमस्कार, मैं गोविंद सिंह बिष्ट के अजमल हाउस से आज जो मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूँ शहीद भगत सिंह की पर्सनैलिटी को, तो बताया ना करते हुए शुरुआत करते हैं। इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। यारा, दूसरों के कंधों पर तो जनाजे उठते हैं, जिंदगी तो अपने शर्तों पर जी जाती है। हाँ गिराया था बम मैंने अपनी इस धरती पर, लेकिन हमारा आशय किसी की जान लेना नहीं था। मैंने इस अंग्रेजी बहरी गतिमान है मेरी गर्मी से और मैं तो वो पागल हूं जो अपने जो कैद आजाद रहता है। तू तो जानता है मैं तो हूं ही पागल। हाँ लगाए थे इनकलाब के नारे, हाँ लगाए थे इनकलाब के नारे, लाना चाहते थे क्रांति, लेकिन उथल पुथल की नहीं सिर्फ वैचारिक क्रांति। अगर हमारा देश आज अंग्रेजी हुकूमत से आजाद भी हो गया तो सारी की सारी सत्ता इस पावरफुल, इस शक्तिशाली कुछ भारतीय अमीर वर्ग के हाथ में चली जाएगी। ना ही दबे कुचले समूहों, महिलाओं और बच्चों बूढ़ों किसी पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। समाज समानता पूरे देश में व्याप्त होगी और इसी चीज को हमें इस देश से हटाना है। हमारा पहला लक्ष्य आजादी जरूर है, लेकिन हमारा अंतिम लक्ष्य वतन को बनाना है, पूरे वतन को बनाना है। एक ऐसे समाज को बनाना है जहां पर असमानता व्याप्त ना हो, हर किसी को समानता की नजर से देखा जाए। और मैं ये वैचारिक क्रांति लाकर रहूंगा। मैं भगत सिंह और मेरे साथी ये वैचारिक क्रांति लाकर रहेंगे, और इसकी शुरुआत हमें आज से करनी होगी। और इसके लिए हमारी जान भी क्यों ना चली जाए, इसकी हमें कोई परवाह नहीं। इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। यारा, सर्फ रोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू कातिल में है। वक्त आने पर बता देंगे वो मेरे साथियों, देखना उबाल कितना अब हमारे लहू में है। शुक्रिया।
बहुत खूब। अब मैं अंसारी हाउस से गौतम कुमार को बुलाना चाहूंगी। In the last couple of years, the standard of journalism and media has gone really down, which is evident by the Press Freedom Index ranking. So I, Gautam Kumar, from Ansari House, going to present a satire, and I hope I'm visible now. Good afternoon, everyone. You are watching the Independent Journalist. Gautam, you're not visible to us. अनम्यूट आप अपने आप को अनम्यूट करें। ओके सर, यू आर गुड आफ्टरनून एवरीवन, यू आर वाचिंग द नंबर वन जर्नलिस्ट अर्णव गोस्वामी ऑन द नंबर वन न्यूज चैनल। आई एम हियर टुडे विद द थीम ऑफ माय डिबेट ऑन द मोस्ट पॉलिटिकल इशू, नॉन पॉलिटिकल इशू, बट इट्स अ पॉलिटिकल इशू नाउ, व्हिच इज कंडक्टिंग offline exams anti-students and hence anti-nationals. At the same time, I also want my viewers to keep sending feedbacks and emojis to support the cause, because a bunch of people, the nation wants to know why a bunch of people are so much interested in conducting offenses. And viewers, I would like to tell you that there is a lobby of intellectuals, L-O-B-B-Y. With the lobby includes, and pay attention, listen to it carefully. The lobby includes CV, register, field doctor and field protector, control of examination, doors of faculty, head and shoulder of the department, ACC coordinators, SSM officers, progressors, associate progressor and assistant progressor, and the numerator and denominator who have single point agenda to conduct offline exams, to give offline exams to the helpless, hopeless, helpless students. I don't know what is the criticism all about. They say that they argue that the answers are 60-70% similar in the online exam. Students copy. ये तो मुझे हंसी आ रही है कि आप ये कैसी बात करते हैं। अगर एक student अगर अच्छा answer लिखता है तो आप कहते हैं Google से। Because I don't want to listen to your shallow and baseless argument. Don't talk to me about the Google online content, online worldwide web and internet and open book availability. If you have some solid argument, come out. Come on! Or else give up. Give up! Because you know you are losing it. And you have lost it. I have a question to my opposition. When the students are not distressed, why are you distressed? When the students are not distressed, why do you want to see them distressed? That is my question. मतलब अगर 28 अप्रैल का काम बच्चा 3 दिन एक्स्ट्रा मांग के अगर 31 अप्रैल को कर देता है तो आर्ट एजुकेशन में दिक्कत आ जाती है। ये इंटरनल जोक था, ओनली सेक्शन सी विल अंडरस्टैंड। टाइम इज अप टू दिस लॉबी। टाइम इज अप। थैंक यू वेरी मच। वेरी वेल, थैंक यू। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल फ्रॉम आजाद हाउस एमडी आसिफ। I am audible and visual. वे मुझे मार सकते हैं लेकिन मेरे विचारों को नहीं। वे मेरे शरीर को कुचल सकते हैं, मेरी आत्मा को नहीं। जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, दूसरों के कंधों पर सिर्फ जनाजे उठाए जाते हैं। सांस है जब तलक ना रुकेंगे कदम, चल पड़े हैं तो मंजिल को पा जाएंगे। जान प्यारी नहीं है वतन से इन्हें, मरते मरते सभी को बता जाएंगे। इंकलाब जिंदाबाद। मेरा रंग दे बसंती चोला। हो आज रंग दे बसंती चोला, माही रंग दे, मेरा रंग दे, मेरा रंग दे बसंती चोला।
आजादी को चली बयाने दीवानों की टोलियां, खून से अपने लिख देंगे हम इंकलाब की बोलियां, हम वापस लौटेंगे लेकर आजादी का डोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, ओ माही रंग दे मेरा रंग दे, मेरा रंग दे बसंती चोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, सपने में देखा था जिसको आज वही दिन आया है, सपने में देखा था जिसको आज वही दिन आया है, तूली के उस पार खड़ी है माने में बुलाया है, आज मौत के पलड़े में जीवन को हमने तोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, ओ आज रंग दे माही रंग दे, मेरा रंग दे बसंती चोला, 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 सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है चोर कितना बाजुए कातिल में है, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, जय हिंद। धन्यवाद आप सभी का, बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं गांधी हाउस से मरियम सिद्दीकी को बुलाना चाहूंगी। हेलो मैम, मरियम सिद्दीकी परफॉर्म नहीं कर रही है, स्टैंड बाय से विनी परफॉर्म कर रही है, कुछ टेक्निकल इशू की वजह से विनी अंसार सर के सिस्टम से परफॉर्म कर रही है, तो प्लीज आप विनी की परफॉर्मेंस को कंसीडर करें। थैंक यू मैम। ठीक है, विनी विल्सन प्लीज ओवर टू यू। कुछ बोलो विनी। ऑडियो ठीक है? ऑडियो एंड वीडियो ऑल करेक्ट? करेक्ट करेक्ट। प्लीज एक बार बताएं सर, हमारी आवाज आ रही है आपकी बिन्नी, लेकिन आपकी वीडियो दिखाई नहीं दे, आवाज नहीं आ रही है, मुझे वहां से माइक ऑन करो सर, आवाज आ रही है? योर वॉइस एंड वीडियो बोथ आर करेक्ट। गो अहेड। गुड आफ्टरनून एवरीवन, मेरा नाम बिन्नी है, मैं बीएड की छात्रा हूँ, मैं गांधी हाउस की तरफ से झांसी की रानी का किरदार निभाऊंगी। वीडियो नहीं चल रहा है आगे। मैं झांसी की रानी लक्ष्मीबाई प्रतिज्ञा करती हूँ, जब तक मेरे शरीर में रक्त है, एक सेकेंड, मैं अपनी मातृभूमि की सेवा करूंगी, हम लड़ेंगे ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियां, ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियां आजादी का उत्सव मना सके। मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी, मैं वो मशाल बनूंगी जो हर भारतीय के अंदर आजादी का, आजादी की भूख बनकर, आरिफ साहब, सर आरिफ नकवी साहब को भी नहीं दिखाई पड़ रहा है वीडियो, लेकिन ऑडियो और वीडियो दोनों विजिबल है, दोनों नहीं, हम लोगों को नहीं, हम लोगों को नहीं दिखाई पड़ रहा है, ना आरिफ नकवी साहब को ना मुझे। मैं डॉक्टर अंसार, शायद आप मोबाइल से भी एक डिवाइस से, वीडियो तो आ रही है बिन्नी की आरिफ सर? नहीं नहीं, वीडियो आ रही थी, आप एक्चुअली मोबाइल से भी लॉगिन हैं और शायद डेस्कटॉप से भी, इस वजह से प्रॉब्लम। नहीं, मोबाइल से मैं लॉगिन हूं, मैं बाहर हूं और ये मेरे सिस्टम से है। आप लॉगिन मत होइए, वो इसीलिए डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है, क्योंकि हमारे नहीं दिख रहा है। दो मिनट के लिए आओ, वैसे आ रही थी उनकी वीडियो, आरिफ नकवी सर आपको दिख रही है इनकी वीडियो? नहीं दिख रही है। हाँ, अब आ रही है वैसे वीडियो, एक बार बोले बिनी सर, मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। आरिफ सर आप एक बार, सर वीडियो विजिबल है मैम, मेरी आवाज आ रही है?
मेरे ख्याल से डॉक्टर आरिफ इनको मैं इनको एक बार बोले विनी सर मेरी आवाज आ रही है हाँ वेट आप एक मिनट और मेरा एक सजेशन है किसी नेक्स्ट पार्टिसिपेंट पे चलते हैं बाय दैट टाइम शी विल सॉर्ट इट आउट जी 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 ओके सर तो तब तक मैं मुजीब हाउस से सहरिश जिलानी को दावत देना चाहूंगी सहरिश अस्सलाम वालेकुम एवरीवन आ रही है नॉट विजिबल अस्सलाम वालेकुम दिखाई दे रहे हो आप दिखाई दे रहे हो सर मैं झांसी की रानी का रोल अदा करने जा रही हूँ और मेरा मैं सहरिश जिलानी बीएड नर्सरी फर्स्ट ईयर और जो मेरा गेटअप है जो मेरा गेटअप है वो राज्य अभिषेक से लिया गया है रानी के राज्य अभिषेक से थैंक यू सर मैं रानी के कुछ रूपों को कुछ अलग अलग रूपों को दिखाने की कोशिश करती हूँ जैसे कि धैर्य साहस वीरता और योद्धा मैं अपने हर एक डायलॉग के साथ रानी के हर एक रूप को प्रेजेंट करना चाहूंगी थैंक यू सर सबसे पहले मैं प्रेजेंट करती हूँ रानी झांसी की रानी का धैर्य और साहस ये भारत है यहाँ जो सब छोड़ के खड़ा है वो ही सबसे बड़ा है ये राजमहल ये राज सिंहासन मुझे रानी नहीं बनाता अपने लोगों का प्यार उनका विश्वास मुझे रानी बनाता है झांसी आप भी चाहते हैं और मैं भी फर्क सिर्फ इतना है आपको राज करने के लिए चाहिए और मुझे अपनों की सेवा ये सर ना उस दिन झुका था और ना आज झुकेगा सर इसके साथ ही अब मैं एक रानी लक्ष्मीबाई का वीरता का परिचय देना चाहूंगी अब उनके एक डायलॉग के जरिए मैं रानी लक्ष्मीबाई महाराज गंगाधर राव की पत्नी नवालकर वंश की वधु प्रतिज्ञा लेती हूँ जब तक मेरे शरीर में रक्त है जब तक मेरे हृदय में धड़कन है जब तक मेरे श्वास में प्राण है मैं पूर्ण निष्ठा से इच्छा से इसकी सेवा करूंगी नहीं झुकने दूंगी मैं झांसी का स्वाभिमान थैंक यू सर इसके साथ ही एक दिख रही हूँ ना मैं दिख रही हूँ नायला जी आप दिखाई दे रही हैं ओके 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 इसके साथ ही मैं एक रानी का योद्धा रूप भी दिखाना चाहूंगी मैं झांसी की रानी मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी अगर युद्ध ही अंतिम उपाय है तो युद्ध होगा थैंक यू सर इसके साथ वन ऑफ फेवरेट मेरा डायलॉग मैं कहना चाहूंगी जब बेटी उठ खड़ी होती है तभी विजय बड़ी होती है थैंक यू सो मच सहरिश शुड वी गो बैक टू गांधी हाउस और शुड आई मूव अहेड टू द नेक्स्ट हाउस आसिफ सर आरिफ सर सॉरी गांधी हाउस आई थिंक वी शुड कॉल ओके आरिफ सर फिर मैं गांधी हाउस गांधी हाउस के पास जा रहे हैं क्या जी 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 दानिश सर जी सर गांधी हाउस जी जी स्टैंड बाय की विनी वेटिंग करेंगे जो अभी हमने परफॉर्मेंस देखी वो मुजीब हाउस से सहरिश जिलानी ने हमें झांसी की रानी की दिखाई थी जिनकी अभी खत्म हुई अब मैं गांधी हाउस से जो स्टैंड बाय में दूसरी करने वाली थी विनी विल्सन उनको दावत देती हूँ शुक्रिया सर अब मेरी इट्स विजिबल इस विजिबल मैंने स्टेज भी कर दिया तो अभी बिन्नी आवाज आ रही है आपकी लेकिन वीडियो नहीं आ रहा बिन्नी समय तो वीडियो दिख रहा है आरिफ सर और दानिश सर बताएं उनको दिख रहा है वीडियो
नहीं दिख रहा आरिफ नकवी।